टॉमी बेटा, क्या तुम मेरा एक काम करोगे? चिंटू की स्कूल की छुट्टी होने वाली है, उसको लेकर आओगे? मम्मी मैं अभी स्कूल जाता हूँ और चिंटू को लेकर आता हूँ। पहले अपनी गाड़ी को इस कपड़े से साफ कर लेता हूँ। 2-3 दिन से मेरी गाड़ी यहीं पर खड़ी है, इसलिए काफी ज्यादा गंदी हो गई। चलो साफ तो मेरी गाड़ी हो गई, अब इस कपड़े को फेंक देता हूँ। अब जल्दी से गाड़ी में बैठकर स्कूल जाता हूँ। चिंटू वहाँ पर मेरा वेट कर रहा होगा। चलो मैं स्कूल में आ गया। अंकल अंकल जल्दी से गेट खोलो। चलो अब स्कूल के अंदर चलता हूँ। लगता है छुट्टी तो हो गई। चिंटू किधर है? वो रहा चिंटू। चिंटू जल्दी आ जा। मैम मेरा दोस्त आ गया, जाने दो मुझे। हाँ मैम आने दो इसे। बेटा वो सच में तुम्हारा दोस्त है, जाओ बाय। बेटा कल स्कूल मत आना, कल की छुट्टी है। कल को तो मैं वैसे भी नहीं आता, घर पर टीवी देखता। मम्मी मम्मी मैं घर पर आ गया। चिंटू बैग तो पकड़ अपना। अगर टॉमी की और मेरी दोस्ती अच्छी लगी तो लाइक करके जरूर जाना।